प्रवेश इन्फो में आपका स्वागत। आज हम एक ऐसी औषधि का विवरण इस वीडियो में करेंगे जिसका प्रयोग अक्सर हमारे किचन में होता रहता है। इसको एक मसाले के रूप में या एक जड़ी बूटी के रूप में किचन की शोभा है। इसका नाम है अदरक। अदरक ये हमारी सब्जियों में अक्सर प्रयोग में आता है और कई बार हम इसकी जब चाय बनाते हैं तब भी इसका प्रयोग में लाते हैं। ये सर्दी के मौसम में खास तौर पे जब जुकाम लगा हो, खांसी, हमारी पाचन प्रक्रिया ठीक ना हो, बदन में दर्दें हों, हृदय रोग या कैंसर की बीमारी हो, इवन डायबिटीज इसको शुगर भी कहते हैं, सिर दर्द, माइग्रेन पेन सब में फायदा कर। ये अगर ताजी हो तो इसको अदरक कहते हैं, जब सूख जाता है तो इसको सौंठ कहते हैं। इसके अंदर औषधीय लाभ इतने ज्यादा हैं कि हम इसको हर्बल औषधि के नाम से भी जाना जाता है। इससे कई दवाइयां बनती हैं। प्राचीन काल से भी इसका बहुत तरीके से उपयोग में लाते थे और आज भी ला रहे हैं। हमारे आयुर्वेद के मुताबिक ये एक औषधि बूटी भी कहते हैं। अब ये करता क्या क्या फायदा है? पेट की सफाई करता है, कफ और सर्दी से बचा के रखता है, जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि सिर दर्द या माइग्रेन पेन, अस्थमा, और अगर ठंड लग जाए, बारिश में गीले हो जाए तब भी इसका फायदा करते हैं। अब इसको प्रयोग में कैसे लाना है? अदरक और नींबू की चाय बनाई जाए। 2 कप पानी में छोटा सा टुकड़ा अदरक का छोटे छोटे टुकड़े करके काट के डाल दें और उसको इतना उबाल लें ताकि 1 कप रह जाए। उसमें नींबू का रस मिला लें और चाहे सेंधा नमक करें या शहद मिलाएं, जैसा आपका टेस्ट चाहिए। उसको पीने से ये अदरक नींबू की चाय ये हमारे खून को भी साफ करता है, ब्लड शुगर का कंट्रोल करता है। इसके छोटे छोटे टुकड़े करके शहद में मिलाकर खाने से कई प्रकार की बीमारियों से रिलीफ मिल जाता है। कहते हैं कि जब हम दोपहर में खाना खाते हैं उससे आधा घंटा पहले सलाद खा लेना चाहिए, जिसमें खीरा, प्याज, टमाटर या और मूली या जो सीजन की सब्जी हो खाने वाली, खीरे के लिए उसका प्रयोग करें। बस उसमें अदरक के टुकड़े जरूर होने चाहिए ताकि ये हमारी पाचन शक्ति को ठीक रखता है और हमारा पेट भी ठीक रहता है, हमको भूख भी ठीक लगती है और इसके साथ के साथ हमारा ब्लड शुगर, हार्ट की आर्टरीज, हाई ब्लड प्रेशर सब में रिलीफ मिलता है। यहाँ तक कि हमारी शरीर में कहीं पर भी गठिया हो या दर्दें हों उसमें भी आराम मिलता है। ऐसा गुणकारी इसको इंग्लिश में जिंजर। इसके अंदर पोषक तत्व बायो एक्टिव जो हमारे शरीर को और दिमाग के लिए खास तौर पे लाभदायक है। अगर उल्टी, जी मतलाना इत्यादि होने लगे तो इस अदरक के टुकड़े और नींबू और सेंधा नमक मिला के चाटने से या चूसने से हमको इससे रिलीफ मिलता है। इसका जूस पी लेने से भी हमारी मांसपेशियों के अंदर बहुत आराम मिलता है। आर्थराइटिस का तो बहुत ही अच्छा फायदा होता है अगर इसको दालचीनी के साथ मिलाकर खाया जाए। लेडीज को मासिक धर्म में कई प्रकार की तकलीफ होती हैं, उसमें भी इसका रेगुलर प्रयोग करने से वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं। कोलेस्ट्रॉल लेवल को तो यानी कि हृदय रोग को संभावनाएं कम हो जाती हैं। जिसको हाई कोलेस्ट्रॉल हो उसको तो जरूर अदरक का प्रयोग करते रहना चाहिए। इतना अच्छा औषधि, इसको हम सब्जी कहें, मसाले कहें, हर्बल कहें, कुछ भी कहें, बट ये हमारी किचन की शोभा है और मनुष्य का स्वस्थ शरीर रखने में बहुत बड़ा सहायक है। इसको किसी गमले के अंदर 1-2 टुकड़े भी अगर हम गमले में रख देते हैं उगाने के लिए तो ये भी उसमें ग्रो करने लग जाते हैं। इतनी गुणकारी औषधि हमको इजीली अवेलेबल हो जाती है हमारे किचन में। मैं आशा करता हूँ कि ये अदरक, जिसको हम इंग्लिश में जिंजर कहते हैं, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अत्यंत उत्तम है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड सर्कल को शेयर करें, इसको लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो आप तक शीघ्र पहुंच सकें। धन्यवाद।